इस बार अमेरिका के कई राज्यों में कड़ाके की ठंड ने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। कहीं पर मोटी मोटी बर्फ जम गई है तो कहीं लोग बर्फ के तूफान में घिर गए हैं। मिशिगन के नब्स नॉब में रहने वाले कपल एशले और काइल ने जब 26 दिसंबर को अपनी शादी की तारीख तय की तो उन्हें ये अनुमान बिल्कुल नहीं था कि उस दिन वहां का तापमान -13 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा। उनका शादी का जोड़ा भी सर्दियों के मुताबिक नहीं था, फिर भी उन्होंने ऐसे ही मौसम में शादी करने का फैसला किया। 32 साल की एशले और 24 साल के काइल एंटोनिशन पहली बार नब्स नॉब स्की स्कूल में मिले, जहां वे लोगों को स्कीइंग सिखाते हैं। स्कीइंग यानी बर्फ में स्की पट्टे की मदद से चलने की वो कला जिसे लोग एडवेंचर स्पोर्ट्स के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। इस कपल ने अपनी शादी का थीम स्कीइंग ही रखा। दुल्हन की पोशाक के साथ एशले ने स्की जूते और अन्य उपकरण के साथ ही शादी की रस्में निभाने की कसम ली। ठंडे मौसम से बचने के लिए एशले ने एक शॉल लिया। अपनी शादी की तस्वीरें उन्होंने स्की थीम को मद्देनजर रखते हुए खिंचवाईं। तस्वीरें खिंचाने में उन्हें 1.5 घंटे का समय लग गया। उनके दोस्त और रिश्तेदार भी स्की पोशाक में ही इस अनोखी शादी में शरीक हुए। कड़कड़ाती ठंड में ये सब लोग बर्फ के एक ऊंचे टीले तक चढ़े, जहां परिवार के एक दोस्त ने उन्हें शादी की रस्में दिलवाईं। पूरा टीला सफेद बर्फ से भरा था। सही मायनों में ये एक व्हाइट वेडिंग थी। एशले और काइल अपने 15 परिवार के सदस्य और दोस्तों के साथ बाद में कॉकटेल और डिनर के लिए इकट्ठा हुए। कड़ाके की ठंड के बावजूद सारे समारोह ने एक अनोखी गर्माहट का एहसास ला दिया, जो सबके लिए एक यादगार अनुभव बन गया। एक खबर ऐसी आई है कि ब्रिटेन के एक आलीशान महल ब्लेनहेम पैलेस में एक अनोखा टॉयलेट लगने जा रहा है। ये एक वेस्टर्न टॉयलेट है जो कि 18 कैरेट सोने से बना है। बता दें कि ये वही टॉयलेट है जिसे अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को देने का प्रस्ताव रखा गया था। खास बात ये है कि इसकी कीमत और खास टॉयलेट को आमजन भी इस्तेमाल कर सकेंगे। ऑक्सफोर्डशायर स्थित ब्लेनहेम पैलेस के बाथरूम में 18 कैरेट से बने इस गोल्ड टॉयलेट को लगाए जाने की खबर है। अमेरिका नाम की इस कलाकृति को इटली के मॉरिजियो कैलेंटन नाम के एक कलाकार ने बनाया है। खास बात ये है कि ये उपयोग करने वाला टॉयलेट होगा, साथ ही इसके लिए सुरक्षा भी लगाई जाएगी। लोगों की कतार लगवाने या बुकिंग की व्यवस्था के बारे में फिलहाल अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है।